भाई बड़े सारे लोग बोलते हैं कि पानी बहुत महंगा है, बहुत महंगा है। तो भाई आपको बता देते हैं एक चीज़, यहाँ पे देखो नेचर हमें फ्री में पानी दे रही है, तो भाई इसका यूज़ कीजिए। और इतना चिल्ड है क्या ही बताऊँ। और भाई एकदम नेचुरल पानी है। ज़रूर भाई 100 रुपये खर्च करने हैं आपने, सही बात है नहीं? क्या बोलते हो? बिल्कुल सही बात है ना। जब नेचर हमें दे रही है फ्री में भाई, तो टेंशन किस बात की है। तो एकदम प्योर पानी है भाई, एकदम मिनरल वाटर भाई। इससे चिल्ड वो देखो के लिए लगेगा ऊपर से आ रहा है झरना।